सचमुच थैंक यू बोलोगे, ये बात पक्की है। कुछ करना कुछ नहीं, कैसे करना। हाँ 1 चम्मच शहद, जी। उसके अंदर आधा चम्मच सेंधा नमक, आधा चम्मच बोला है मैंने, कम ना डालना। वो पूरा नमकीन हो जाएगा। उसको ऐसे गले में रख के, उंगली रख के ऐसे ऐसे चूस चूस के लेके जाओ कि हम गले की मालिश कर रहे हैं। ठीक है, वो ऐसे ही लेना है। उसके ऊपर गरम गरम या तो चाय पी लो या पानी पी लो। अगर चाय पीनी है उसमें से दूध हटा दो, मीठा हटा दो, प्लेन चाय की पत्ती को बॉईल करके पीना है। आप कहोगे यार मुझे लग रहा था ये 4-5 दिन लगेंगे, एंटीबायोटिक खाने पड़ेंगे, छुट्टी अगले दिन।